जय हिंद दोस्तों, हमारे शॉप पर एक ब्लू स्टार का डीसी इन्वर्टर या कनेक्शनर पीसीबी सर्किट रिपेयर होने के लिए आए थे, जो सक्सेसफुली रिपेयर हो चुके हैं। हमारे टेक्नीशियन भाई का कंप्लेन था कि आउटडोर कुछ भी नहीं चल रहा है और हमारा आउटडोर अभी चल रहा है। हमने रिपेयर कर दिया। ये हमारा आउटडोर का फ़ैन चल रहा है और ये अपना सेटअप है। ये इंडोर की मोटर चल रहा है, कंप्रेसर 4.2 एम्पियर लेके चल रहा है। सो ऑल टाइप्स ऑफ पीसीबी सर्किट रिपेयर के लिए कॉन्टेक्ट मी। चाहे एसी हो, फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव ओवन, इन्वर्टर, नॉन इन्वर्टर, यहाँ पर ट्रेनिंग सेंटर भी है, आप मुझसे जुड़ सकते हैं और सब प्रकार के न्यू पीसीबी के लिए भी बात कर सकते हैं। ओके दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।